ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਸਰਹੰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦੇ ਡਿਸਕ ਔਰ ਸਰਵਾਈਕਲ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਮਰੀਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਹੈਗੀ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣਾ 26 ਸਤੰਬਰ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ ਅਤੇ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਦਾ, ਪਰ ਅੱਜ ਐਤਵਾਰ ਹੋਣ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੇਗੇ ਉਹ ਘੱਟ ਦੇਖਦੇ ਨੇ। ਆ ਜਾਓ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਗਾ ਉਸ ਤੋਂ। ਰਿੰਗ ਦੀ ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸੁੱਖੀ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ, ਪਿੰਡ ਹਰੀਗੜ੍ਹ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਰਨਾਲਾ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਨਾ ਆਪਾਂ ਜਿੱਥੇ ਖੜ੍ਹਿਆਂਗੇ ਇਸ ਸਰਹੰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਸਕਸਮ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਡਿਸਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਮਤਲਬ ਢੂਹੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਸਰਵਾਈਕਲ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈਗੀ, ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਢੂਹੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਦਵਾਈ ਦਿੱਤੇ ਤੋਂ, ਸਿਰਫ ਚੇਪੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਦਿਨ ਦੱਸਦਾ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ। ਇਹ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਰਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਨੰਬਰ ਲਵਾਉਣਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹਰੇਕ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 7:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੰਬਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਕੋਈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਇਓ ਜੀ ਮੈਡਮ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਆਪ ਆਏਗੇ ਇੱਧਰ ਕੋ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਨਮਸਕਾਰ। ਆਪ ਕਹਾਂ ਸੇ ਹੈਂ? ਦਿੱਲੀ ਸੇ। ਦਿੱਲੀ ਸੇ। ਆਪਕੋ ਕਿਆ, ਆਪਕੋ ਸਮੱਸਿਆ ਜੀ, ਆਪਕੀ ਕਿਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ? ਹਸਬੈਂਡ ਕੋ। ਹਸਬੈਂਡ। ਕਿਆ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਉਨਕੋ? ਸਪਾਈਨ ਕੀ ਹੱਡੀ ਕਰੈਕ ਹੈ। ਕਰੈਕ ਹੈ। ਤੋ ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਸੇ ਉਨਕੋ ਸਮੱਸਿਆ ਜੀ? 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, 2.5 ਸਾਲ। 2 ਸਾਲ। ਔਰ ਜਹਾਂ ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਸੇ ਹੈ? ਯਹਾਂ ਤੋ ਅਬ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਆਏ ਹਾਂ। ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਆਏ? ਹਾਂ, ਲੋਕਡਾਊਨ ਕੇ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਆ ਪਾਏ ਥੇ, ਉਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਥੇ। ਤੋ ਆਪਕੋ ਅਭੀ ਕਿਤ ਕੁਛ ਫਰਕ ਹੈ ਕਿ ਜੈਸਾ ਕਿ ਰਿਲੈਕਸ? ਹਾਂ, ਜਬ ਆਏ ਥੇ ਤੋ ਉਸ ਟਾਈਮ 2 ਲੋਗ ਉਠਾ ਕੇ ਲਾਏ ਥੇ ਇਨਕੋ। ਅੱਛਾ। ਅਬ ਉਹ ਖੁਦ ਚਲਤੇ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ ਅਭੀ ਕਹਾਂ ਪਰ ਹੈ? ਅਭੀ ਗਏ ਹੋਏ ਇਲਾਜ ਕੇ ਲਈ ਖੜੇ। ਇਧਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਔਰ ਬਾਈ ਹੈ, ਅਬ ਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਓਕੇ, ਪਤਾ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਘੱਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੋ ਬਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸੇ, ਯੂ ਸੇ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼? Yeah, I feel good. This is the first time I have come here. A doctor is an expert and he is giving very good treatment. They have to come according to doctor's advice and take care. Certainly there is a change in their life. Okay. Thank you. Okay. How you feel after the treatment of doctor? Yeah, I feel good because he is pointing out where is the problem. He is analyzing. And he is an expert and I feel that he is an expert. Where from you coming? From Pondicherry. Pondicherry? Yeah. ਦੇਖ ਲਓ ਬਾਈ, ਹੈ ਨਾ, ਪਾਂਡੀਚੇਰੀ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਜਿੰਨੀ ਕਮਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਮਝੀ ਆ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਗਾ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਲੈਕਸ ਫੀਲ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਕਸਪਰਟ ਹੈਗਾ, ਗੁੱਡ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਖੜ੍ਹਦੇ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਰਾਮ ਰਾਮ। ਨਮਸਕਾਰ। ਨਮਸਕਾਰ। ਅਗਰ ਹਮ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰੇ ਤੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਗੇ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਆਚਾਰ ਸੁਰੇਸ਼ਵਰਾਨੰਦ ਅਵਧੂਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੈਸੂਰ ਸੇ ਆਇਆ ਹੂੰ। ਮੈਸੂਰ ਸੇ? ਹਾਂ, 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਥਾ, 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ 3 ਵਾਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੂੰ। ਅੱਛਾ। ਮੈਂ ਸੀੜੀ ਸੇ ਗਿਰ ਗਿਆ ਥਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ L4 L5 ਮੈਂ ਉਹ ਨਸ ਦਬ ਗਿਆ ਥਾ, ਤੋ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਅਭੀ ਵਹਾਂ ਪਰ ਹਮ ਮੈਸੂਰ ਮੈਂ ਕੋਵਿਡ ਕੇ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਮੈਂ ਲੰਗਰ ਚਲਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅੰਨ ਦਾਨਮ ਕੀਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸਮੇ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪੇਨ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੋ ਮੈਂ ਵਜਨ ਉਠਾ ਲਿਆ, ਤੋ ਵਜਨ ਉਠਾਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸੇ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਤੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ। ਔਰ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਅਭੀ ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਹੋ ਗਏ ਜਹਾਂ ਆਏ? ਅਭੀ 2 ਦਿਨ ਹੋਆ ਹੈ। ਅੱਛਾ, 2 ਦਿਨ ਹੋਆ ਹੈ। ਹਾਂ, 2 ਦਿਨ ਮੈਂ ਅਭੀ ਰਿਲੀਫ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਮਿਨੀਮਮ ਯਹਾਂ 10 ਦਿਨ ਲਗਤਾ ਹੈ। 10 ਦਿਨ ਲਗਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਮਿਨੀਮਮ 10 ਦਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰਾਊਂਡ ਮੈਂ 10 ਦਿਨ ਰਹਿਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਗੈਪ ਦੇਤੇ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਬੁਲਾਤੇ ਹੈ, ਫਿਰ ਕਈ ਵਾਰ 3 ਰਾਊਂਡ ਮੈਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ।
यानी आप डॉक्टर साहब से संतुष्ट हैं पूरी तरह? पूरे संतुष्ट हैं बिल्कुल। अभी वो पांडिचेरी से मैं उनको लाया हूँ, आनंदन जी को मैं ही लाया हूँ। अच्छा, वो आपके साथ आए हैं? हाँ, मैं लाया हूँ। ठीक है। ही वॉज नॉट, वो विश्वास नहीं करते थे कि ठीक होता है। ठीक है। क्योंकि साउथ के लोग साइंस और लॉजिक रीजन पर विश्वास करते हैं। विश्वास करते हैं बिल्कुल। लेकिन उनको बोला डॉक्टर ऑपरेशन, मैं बोला चलो ऑपरेशन, ओरल ऑपरेशन करवा देता हूँ डॉक्टर साहब के हाथ से। इसलिए मैं उनको लाया, मैं ही लाया हूँ। ठीक है, ठीक है। पांडिचेरी अभी वो बोल रहे हैं कि डॉक्टर इज वेरी एक्सपर्ट। हाँ, वो अभी अभी दो दिन हुआ है उनको भी। हाँ, हाँ। उम्मीद है यहाँ से ठीक करके ले जाएंगे उनको। नहीं, बिल्कुल। और पांडिचेरी से बहुत सारे पेशेंट आएंगे बिल्कुल डॉक्टर साहब के लिए। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। क्यों, जो ऑपरेशन है ना वो उस आदमी का शरीर है जो पूरी तरह से खराब जैसे हो जाता है। सही बात, सही बात। यहाँ तो हाथ का ऑपरेशन है ना, डॉक्टर साहब तो MRI देखते नहीं और एक्सरे देखते नहीं, वो छूते हैं और सारा प्रॉब्लम बोल देते हैं। क्या जरूरत है एक्सरे का? और एक्सरे और जरूरत ही नहीं, पैसा 6,000-7,000 करने का क्या जरूरत है? कोई जरूरत ही नहीं। दोस्तों मैं भी सुनने की गल दसदा जिवें बाबा जी ने बताया है, तो मैं पंजाबी में थोड़ा बता दूँ हमारे दर्शकों। दोस्तों मैं सुन दसदा जिवें बाबा जी ने कहा ना, सोनू इतने डॉक्टर साहब को आने वेले किसी एक्सरे की जरूरत नहीं, किसी MRI कराने की जरूरत नहीं हैगी। तुसीं आपका एक्सरा तो MRI करवाई हुई जी आपके हाथ रखे हो, एक पास डॉक्टर साहब को आपका शरीर दिखा दो, उस दस देंगे भी थोड़े शरीर से यह प्रॉब्लम है। राइट, हाँ बिल्कुल। ठीक है जी, थैंक यू। तो सत श्री अकाल जी। हाँ जी दोस्तों, हूँ आप जी इधर भैन नाल थोड़ी गल करवाई सी, सर दिखा दे माड़ा, जी इधर भैन नाल थोड़ी गल करवाई सी, उसके हसबैंड ने। भाई जी नमस्कार। नमस्कार जी। पंजाबी समझ लेते हैं आप? थोड़ी बहुत। अच्छा अच्छा, आपको क्या प्रॉब्लम थी? मैं गिर गया था जी जीने से। ठीक है। सीढ़ियों से मैं गिर गया था। ठीक है। तो मेरे गड्डी क्रैक है ओवरली। अच्छा। तो वहाँ पे उन्होंने ऑपरेशन के लिए कहा था, इन्होंने कहा ऑपरेशन की जरूरत नहीं, हम अपने ठीक कर देंगे। अच्छा, जब आप आए थे तो आपको दो आदमी उठा कर लेकर आए? हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। अभी आप चल फिर पाते हैं? हाँ जी। तो पहले नहीं तुरा नहीं जाता, चला नहीं जाता? आप थोड़ा गेड़ा देंगे, हमारे जो लोग हमसे जुड़े हुए हैं वो देख लेंगे। देख लो दोस्तों है ना, भी बाई जी हुई वधिया तुरे फिरदे आगे। सो थैंक यू भाई साहब आपका। इधर आप बाई हुरे नाल गल करते हैं, उधर ना अपनी एक भैन पई आ गई, उन्होंने थोड़ी समस्या है। तो एक मिनट जी, निकाल आए हैं। एक मिनट भाई, आप कहाँ से आए हैं? जीन तो। जीन तो? हाँ। पर पंजाबी समझ दो जीन वाले। हाँ ठीक है, की समस्या है कि भैन? आप भैन पूछ, भैन की समस्या है? कमर दर्द की प्रॉब्लम है। कमर दर्द की? हाँ। आप कहीं से गिर पड़े थे जा क्या? हाँ, मैं करीबन 2 साल पहले गिर गई थी फर्श पे। अच्छा, फर्श पे गिर गई। हाँ ठीक है। तो अभी जो डॉक्टर साहब ने ट्रीटमेंट किया तो आपको कुछ रिलैक्स फील हो रहा है? नहीं, हम अभी आए हैं ना, फर्स्ट पहली बार ट्रीटमेंट लिया। हाँ, डॉक्टर साहब ने रुकने के लिए बोला है? हाँ, रुकने के लिए बोला। ठीक है। सो दोस्तों ये भाई हुरी दोनों भरा ने, आप दोनों इसके भाई हो? जी सर। ठीक है, ये दोनों भाई हुरी इस गुड़िया के भरा ने, है ना, अज ही लेके आए हैं डॉक्टर साहब को। इधर मैं तुम्हें दिखाऊंगा भी जो डॉक्टर साहब आप कहने ना पट्टियाँ लाने ने, वह आ पट्टियाँ लाने ने गे, ये सावती पट्टी है गी, तो उदू बाद तीन हिस्से होंगे है। ठीक है। तो आप बाई नूं भी पुछ देंगे, बाई तू भी दस कुछ डॉक्टर साहब बारे। मैं तो जम्मू तो आया, मेरी मिसी को कमर की तकलीफ है, डिस्क की। अच्छा, तू तो नाल मरीज लेके आया है? हां जी, हां जी। मैं आके नहीं नहीं नहीं, नहीं यार, आज तो मरीज लेके आया अपना, ये सेवा करी जाता है, सेवा कर रहा है। ठीक है, ठीक है। नहीं बहुत बढ़िया भाई, यार देखो है ना, बंदे उरे आए हुए ने, कई बार आप कह देते हैं भी टाइम पास नहीं होता, नहीं तो डॉक्टर की सेवा है ना। जिस समय डॉक्टर साहब आप उधर इन्हें मिसी नूं पुछदे आ भी सानूं की समस्या सी, मेरे को बोलने में था बेटा। कोई बात नहीं, कोई बात। क्या समस्या, प्रॉब्लम थी आपको? मेरे को डिस्क दी है। है डिस्क की? डिस्क दी है और सर्वाइकल है। ठीक है, हुण तुसीं ठीक हो जां किवें? आज छेवीं पट्टी है, थोड़ा जरा आराम है। थोड़ा आराम, थोड़ा जरा, छेवीं पट्टी है। छेवीं पट्टी है? छेवीं पट्टी है। ठीक है। तो हमारा भाई आता था ना इधर, हाँ जी, उसकी मिसेस से आती थी परचाई, वो दोनों ठीक हो गए ने। ठीक है। उन्होंने मेरे को भेजा इधर। ठीक है। सो बहुत अच्छा डॉक्टर है, कोई टीका नहीं, कोई सुई नहीं, कोई दवाई नहीं, कोई कुछ नहीं, सिर्फ पट्टी के साथ ठीक हो। बिल्कुल दोस्तों, डॉक्टर साहब कोई दवाई नहीं देंदे हैगे, कोई टीका नहीं लाते हैं, सिर्फ पट्टी नाल दस देंदे है ना। सो मैं बेनती कर रहा जिहड़े दोस्तों ने भी डॉक्टर साहब को आना, वह जां तां तुसीं शाम नूं 7 बजे तो लेके 7:30 बजे तक फोन करके इन्हां नूं को आ सकते हो, जां जे कई बार कोई साडे वीर होण। हाँ, बुकिंग इतने बुकिंग करा के आना पेगा, शाम को 7 to 7:30 तक सिर्फ अद्धा घंटा बुकिंग होगी। डॉक्टर साहब कहते अद्धे घंटे के 200 बुकिंग हो जाती है। उस मैं सूँ गल दोबारे फिर दसदा भी इतने
हरेक वीरवार को तो ऐतवार को छुट्टी होंदी है। अज असीं 26 सितंबर को ऐतवार को खड़ेंगे, असीं भाई ईसर नू लैके आए थी ते नाल साडे भाई संदीप काने कहना का साडे नाल आगा ते डॉक्टर साहब कहिंदे अज भी ऐतवार को असीं तां देख रहे हैं भी कल नू 27 सितंबर को जिहड़ा भारत अपना बंद आ, क्यों किसान यूनियन वालों भाई संयुक्त किसान मोर्चे वालों कॉल दित्ती गई थी तो भी 27 सितंबर को पूरा भारत जिहड़ा बंद कर देना। तो भाई जे कई बार मन के चलो सानू कोई ज़्यादा समस्या है, डॉक्टर साहब कहते जे कोई बंदा पहली बार साढ़े को अणी पटके बिना मजबूरी हो गई सूँ भी तुम बिना बुकिंग करवाए आ गए तो थोड़ी भाई डबल फीस लगेगी, जे आप बुकिंग करवा के आने तो डॉक्टर साहब की 700 रुपया फीस आ, जे तुम अणी पटके बिना बुकिंग तो आ गए तो डॉक्टर साहब न मिलना भी आता भाई 1400 रुपया पे करना पेगा, पर जेड़े आप फिर भी घट मिलती है। अच्छा नहीं मेरी गल हुई है डॉक्टर साहब ना, वो कहते भी जे वो है ना हाँ तो वह भी की होंगी गल मन के चलो भी जिम्मे आप सरहद के डॉक्टर साहब ने गए जे आप संगरूर तो आके कहीए भी जी इसका एमरजेंसी आ गए सानू पता नहीं थी ता नहीं सूँ एक्सैप्ट कराया जाऊगा, ता नहीं सूँ डबल बुकिंग मिलेगी। मन के चलो बंदा कोई दिल्ली तो जम्मू तो जां कोई बिहार तो आया है ना उन्होंने नहीं पता सीगा सिस्टम का तो वह भी वह बंदे लिए आ, यह नहीं है भी आप आके इतों बठिंडे तो कह दिए दो घंटे के भी डॉक्टर साहब सानू तो पता नहीं क्यों अच्छा लोगों को भाई पैसे का घाटा नहीं है, मेरे वर्गा कह दिया भी दे के 1400 रुपया भी बुकिंग करवा लो भी ऐसा समझ लो भी एक मैकडावल की बोतल लग गई। सो भाई हासी ना बंदे मेरी गल की है ना, तो भाई सर तैं दसना को साहब के वालों भाई स्क्रीन पर नंबर देवे हाँ भाई आप स्क्रीन पर डॉक्टर साहब का नंबर दे रहे हैं जी तो बुकिंग होगी, तो मेरे नाल कैमरामैन भाई ईसर सिंह नाल संदीप तौल आया थी तो मैं आपके वालों भी अरदास करता भी जिन्हें भी संदीप कहने गए हाँ क्या भाई तौले वाले संदीप नाल साडा प्यार वाला यार भाई नाल तो एक संदीप कहने गए भाई थी तो भाई मैं अरदास करता ना भी जिन्हें भी मरीज इतने आए हुए सारे ठीक हो जाए, वाहेगुरु मेहर करे जी। भाई वीडियो में शेयर जरूर कर दो, हम एक बेनती है भी साढ़े यूट्यूब चैनल में फेसबुक पेज में लाइक जरूर कर लो, धन्यवाद भाई।